हेलो गाइस, वेलकम बैक टू पीसी वाले यूट्यूब चैनल। एंड जैसा कि अभी न्यूज़ में चल रहा है कि हेनरी कैविल यानी कि सुपरमैन ने जो है अपना पीसी बिल्ड किया है और सुपरमैन की पीसी बिल्ड पे हर कोई एक्साइटेड हो रहा है। जेस टू सेंस बिट हर कोई एक्साइटेड हो रहा है। तो मैंने सोचा क्यों ना भाई हम भी बहती गंगा में हाथ धो लें। सो हेनरी कैविल का पीसी बिल्ड का रिएक्शन तो आप लोग देख ही चुके हो। बात करते हैं इंडिया में रह के अगर तुम हेनरी कैविल यानी सुपरमैन जैसा पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो तुमको कितना पैसा खर्चा करना पड़ेगा, क्योंकि हेनरी कैविल का पीसी एकदम बीफ्ड अप पीसी है। और हम थोड़ा जज करेंगे पीसी को कि उन्होंने एक्चुअली कैसे कंपोनेंट्स चूज करें, कैसे कंपोनेंट नहीं चूज करें। और मैं यहाँ पे सिर्फ पीसी की बात कर रहा हूँ, उन्होंने वहाँ पे एडिशनल और कंपोनेंट्स लिए लाइक हेडफोन एंड कीबोर्ड वगैरह, वो तो चलो बाद में। लेकिन मेन स्पेक्स पीसी उसकी जो है वो हम कॉस्ट एनालाइज करेंगे और कॉस्ट निकालेंगे कि अगर तुम सेम पीसी बनाना चाहो, क्योंकि हो सकता है आप सुपरमैन के फैन हो सकता है आप हेनरी कैविल के फैन हो, या फिर सेम पीसी बनाना चाह रहे हो, तो तुमको कितना पैसा देना पड़ेगा ना। जिन लोगों को नहीं पता हेनरी कैविल कौन है, तो छोटा सा इंट्रोडक्शन देता हूं। अगर आप डीसी यूनिवर्स यानी बैटमैन, वंडर वुमन, फ्लैश इन सब के फैन हो तो आपको सुपरमैन का पता होगा। एंड डीसी जो तुम्हारा DCEU है उसमें जो है वो सुपरमैन का रोल जो प्ले कर रहे हैं वो हेनरी कैविल ही प्ले कर रहे हैं। सो अगर आपने जस्टिस लीग या फिर अपनी ये भी बैटमैन वर्सेस सुपरमैन ये मूवीज देखी होंगी तो उनके अंदर जो सुपरमैन है वो हेनरी कैविल ही है। प्लस अगर आप नेटफ्लिक्स पे हो, मतलब नेटफ्लिक्स देखते हो, तो नेटफ्लिक्स पे एक शो आया है जो कि गेम से इंस्पायर्ड है और जो गेम बुक से इंस्पायर्ड है वो है विचर। और विचर जो गेम है उस मतलब जो शो है उसमें जो गेरल्ट ऑफ रिविया यानी कि जो तुम्हारा विचर है उसका कैरेक्टर जो प्ले कर रहे हैं वो भी हेनरी कैविल ही प्ले कर रहे हैं। और ना केवल इतना बल्कि हेनरी कैविल खुद एक पीसी गेमर है। सो विचर में एक बड़ी फेमस लाइन है कि टॉस अ कॉइन टू योर पीसी वाले ओ वैली ऑफ प्लेंटी। सो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जो है वो आप मुझे कॉइन टॉस कर सकते हो, किसी भी तरीके से कर सकते हो। अगर आप सब्सक्राइब का बटन दबाओगे तो उससे भी कॉइन टॉस हो जाएगा, और अगर आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए अमेजॉन के लिंक से जो है वो शॉपिंग करोगे तो भी कॉइन टॉस हो जाएगा। सारे प्रोडक्ट जितने मेंशन करूंगा अगर तुमको खरीदने हैं तो भी मैं उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में बाय कर दूंगा। हो सकता है आपको सुपरमैन जैसा पीसी बिल्ड करना हो तो लिंक सभी के डिस्क्रिप्शन में होंगे। नाउ सुपरमैन का पीसी, फर्स्ट ऑफ ऑल पहले क्लियर कर दूं, सुपरमैन जो हमारे हेनरी कैविल हैं वो खुद एक पीसी गेमर है। उनसे एक इंटरव्यू में पूछा गया था कि आपको जो है वो अगर गेम खेलना हो तो आप किस पे खेलोगे, एक्सबॉक्स या PS? तो उन्होंने बोला था ऑफ कोर्स पीसी पे खेलूंगा, नो कंसोल्स, #PCMR। सो सीपीयू जो हेनरी कैविल यूज कर रहे हैं वो यूज कर रहे हैं सबसे तगड़ा, आई मीन सेकंड सबसे तगड़ा, और वो है AMD का Ryzen 9 3900X। नाउ मैं 3900X कैसे बोल सकता हूं, तो अगर आप पिक्चर में देख पा रहे हो तो इसका डब्बा जो है वो काफी स्क्वायर सा है, और अगर तुम 3950X की बात करो तो 3950X का डब्बा जो है वो पतला आता है, उसके अंदर कूलर नहीं आता। तो ये हेनरी कैविल जो यूज कर रहे हैं वो यूज कर रहे हैं Ryzen 9 3900X 12 कोर का सीपीयू। ऑसम। हेनरी कैविल को लगा होगा उनको 3900XT की जरूरत नहीं है या फिर 3950X की जरूरत नहीं है, तो उन्होंने जो है वो 3900X बाय करा, क्योंकि ऑफ कोर्स तुमको जो है वो 12 कोर से ज्यादा चाहिए नहीं। सो काफी अच्छा ऑप्शन जो है वो AMD प्रोवाइड कर रहा है। प्लस हेनरी कैविल को पता है कि इवन दो तुमको गेमिंग में इंटेल ज्यादा FPS देता है बट अच्छा वैल्यू फॉर मनी AMD है। तो देखो सुपरमैन खुद AMD फैन बॉय है या फिर AMD बाय कर रहे हैं। तो अच्छा सीपीयू है, 12 कोर का सीपीयू है, कोई इशू नहीं आने वाला। एंड मदरबोर्ड जो उन्होंने चूज करा है, अगर आप नोटिस करोगे तो सारे असूस के कंपोनेंट चूज करे हेनरी कैविल ने, क्योंकि वो रिपब्लिक ऑफ गेमर्स से बिलोंग करते हैं। तो उन्होंने जो है मदरबोर्ड यूज करा है सेम जो कि मैं भी अपने पर्सनल सिस्टम में यूज करता हूं, और वो है असूस का Crosshair 8 हीरो। नाउ मुझे इस मदरबोर्ड की तारीफों के पुल बांधने की जरूरत नहीं है, ऑसम मदरबोर्ड है। इसी मदरबोर्ड पे मैंने जो है वो 5 गीगाहर्ट्ज से अपनी रैम को भी ओवरक्लॉक किया था। अगर तुम्हें पता हो तो 40,000 के आसपास का मदरबोर्ड है। तुम क्या फीचर्स इस मदरबोर्ड से एक्सपेक्ट करते हो जो इसके अंदर नहीं है, सारे फीचर्स तुम्हें इसके अंदर मिल जाएंगे। हाई एंड मदरबोर्ड है, VRM से लेके सपोर्ट से लेके RGB से लेके सब कुछ तुम्हें इसके अंदर मिलेगा, सब कुछ है। ऊपर से असूस का है, तो तुम पे वो असूस का ठप्पा जो तुम लगाते हो ना रिपब्लिक ऑफ गेमर्स का ROG वाला, तुम वो भी अपने पीसी पे लगा सकते हो। नाउ बढ़ते हैं आगे। रैम हेनरी कैविल यूज कर रहे हैं ट्राइडेंट Z। ना वो जो एग्जैक्ट ट्राइडेंट Z यूज कर रहे हैं वो अवेलेबल थी नहीं, तो मैंने यहाँ पे ट्राइडेंट Z नियो दिखाई है आपको। ये भी 30,000 की है और सेम स्पेक्स की है, यानी कि 3600 मेगाहर्ट्ज और 2 स्टिक्स 16 गीगाबाइट्स, यानी कि टोटल 32 गीगाबाइट्स। हेनरी कैविल ने रैम भी जो है वो सही स्लॉट में लगाई है, क्योंकि अगर तुमने द वर्ज का पीसी बिल्ड देखा हो या फिर अगर तुमने इंडिया में बी बॉम्ब का पीसी बिल्ड देखा तो उनसे अच्छा हेनरी कैविल को आता है पीसी बिल्ड करना। 30,000 का आपका रैम पड़ेगा आपको, एंड रैम जो है वो ट्राइडेंट Z नियो, क्योंकि अगेन मे बी उनको RGB चाहिए हो। आगे बढ़ते हैं कूलिंग की तरफ। ना कूलिंग में जो वो यूज कर रहे हैं वो यूज कर रहे हैं NZXT का Kraken Z73 AIO जो कि डिस्प्ले के साथ आता है। ना अनफॉर्चुनेटली वो जो AIO है वो इंडिया में अवेलेबल है नहीं, और आई डोंट थिंक कि वो लॉन्च होगा, मे भी बाद में लॉन्च हो जाए, बट अभी के लिए अवेलेबल नहीं है। सो मैंने उसका ऑल्टरनेटिव NZXT का ही Kraken X73 360mm का AIO चूज करा है। ना उसके अंदर जो है वो आई थिंक Acertec का लेटेस्ट जनरेशन पंप यूज हो रहा है, बट थोड़ा बहुत फंक्शनैलिटी अगर छोड़ दी जाए तो 360mm में आपको NZXT का Kraken X73 भी मिल जाएगा। ये
ये अराउंड 17-18 हज़ार के आसपास का है। वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव होगा क्योंकि वो और नया मॉडल है, तो वो थोड़ा और एक्सपेंसिव होगा, बट 17,000 भी एक 360mm AIO के लिए कम नहीं है, और ये मैंने इसकी जगह पे अभी के लिए चुना है। लेकिन एक्चुअली में वो Z73 यूज कर रहे हैं, हेनरी कैविल डिस्प्ले वाला। इसके अंदर डिस्प्ले नहीं है, इसके अंदर RGB है। अब बढ़ते हैं ग्राफिक्स कार्ड की तरफ से। तुमको क्या लगता है सुपरमैन, ऑफकोर्स सुपरमैन जैसा ग्राफिक कार्ड यूज कर रहा होगा, तो सुपरमैन जो यूज कर रहे हैं वो यूज कर रहे हैं RTX 2080 Ti फ्रॉम Asus या फिर Asus, कुछ भी प्रोनाउंशिएट कर लो। ट्रिपल फैन मॉडल, ऑसम बिल्ड क्वालिटी, स्ट्रिक्स मॉडल है Asus का, टॉप ऑफ द लाइन, सब कुछ मिलेगा इसके अंदर। कूलिंग से लेके बीफ्ड अप हीट सिंक से लेके वजन, FPS, हायर क्लॉक स्पीड्स सब मिलेगा, और सबके साथ तुम्हें मिलेगा एक बड़ा सा प्राइस टैग जो कि है 1,30,000 का। तो अगर तुम Asus का 1,30,000 का ग्राफिक कार्ड यूज करना चाहते हो देन तुम कर सकते हो, कोई इश्यू वाली बात नहीं है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तुम भी सुपरमैन की तरह Asus का ग्राफिक कार्ड ले सकते हो, ठीक है, लिंक विल बी इन द डिस्क्रिप्शन। स्टोरेज में जो है वो सुपरमैन जो है वो कुछ ज़्यादा ही सुपरमैन हो चुके हैं, और स्टोरेज में वो यूज़ कर रहे हैं सैमसंग की 970 Pro 1 TB की SSD, और वो एक नहीं यूज़ कर रहे हैं, वो दो यूज़ कर रहे हैं। और वो दो क्यों यूज़ कर रहे हैं? क्योंकि अगेन जब तुम्हारा कॉल ऑफ ड्यूटी ही 200 GB का गेम बन चुका है, तो फ्यूचर के गेम्स कितने बड़े होंगे गाइस? साइबरपंक कितना बड़ा होगा मे बी या फिर कोई और गेम कितना बड़ा होगा। सो गेम्स जो है बढ़ते जा रहे हैं, 1 TB में कुछ नहीं होता। तो सुपरमैन ने दो 1 TB की 970 Pro लिए, जो कि एक ड्राइव 30,000 की आती है, तो दो आएंगी 60,000 की, और 60,000 में लोगों का पूरा PC बिल्ड हो जाता है। लेकिन सुपरमैन ने जो है वो 60,000 की सिर्फ ड्राइव्स लिए हैं, ठीक है, तो टेंशन लेने की बात नहीं है, तुम लोग भी ले सकते हो। डिस्क्रिप्शन में 970 का लिंक होगा ना। बढ़ते हैं पावर सप्लाई की तरफ। तो देखो पावर सप्लाई जो है वो देखो वो तो सीसोनिक की यूज कर रहे हैं, बट एग्जैक्ट मॉडल वगैरह दिख नहीं रहा। तो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ सीसोनिक की 850 वॉट की गोल्ड पावर सप्लाई। सीसोनिक वन ऑफ द काफी रेप्यूटेड ब्रांड है, एंड सीसोनिक जो है वो उन ब्रांड्स में से है जो पावर सप्लाई के नाम पे चैंपियंस हैं। मतलब इनकी ब्रांड्स की वारंटी 10-10, 20-20 साल होती है, 20 तो नहीं, मतलब 10 साल तक इनकी ब्रांड्स की वारंटीज होती है। तो सीसोनिक की पावर सप्लाई मतलब ऑसम पावर सप्लाई। तो यहाँ पे मैं एक 850 वॉट की पावर सप्लाई रिकमेंड कर रहा हूँ। हालांकि तुम इस बिल्ड को 650 वॉट से भी पावर दे सकते हो, बट अगेन सुपरमैन है, पावर में कंजूसी नहीं होगी, तो 850 वॉट की मैंने यहाँ पे चूज करी है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ये भी अगेन 13-14 हज़ार की पावर सप्लाई है, सिर्फ पावर सप्लाई 13-14 हज़ार की है। इतने का तो लोग ग्राफिक कार्ड लेते हैं 1650 सुपर या RX 570 जैसा, उतने का सुपरमैन ने सिर्फ पावर सप्लाई लगाई है ना। कैबिनेट जो है वो सुपरमैन का वो और मस्त है। सुपरमैन का कैबिनेट है वो है फ्रैक्टल डिजाइन की तरफ से आने वाला डिफाइन 7 नया कैबिनेट है। डिफाइन 7 और एलिगेंस क्लास डिफाइन करता है ये, ठीक है। 13,000-14,000 का ये भी कैबिनेट है। इसके कई मॉडल्स आते हैं, उन्होंने जो है यहाँ पे ब्लैक वाला यूज करा है। इसके एक और मॉडल आता है इसके अंदर जो ब्लैक एंड व्हाइट है, मतलब थोड़ा पार्ट ब्लैक है थोड़ा व्हाइट है। इसका एक और बड़ा वर्जन आता है फ्रैक्टल का डिफाइन 7 XL, जो कि और खतरनाक कैबिनेट है। तो वो डिफाइन 7 XL जो है वो और महंगा आता है, बट ये कैबिनेट सुपरमैन को लगा कि उनकी जरूरतें पूरी कर देता है, तो हेनरी कैविल ने जो है वो इसी बिल्ड के लिए इस कैबिनेट को चूज करा है। नाउ ये कैबिनेट जो है वो इंडिया में मिल जाता है, तो अगर तुम खरीदना चाहो तो तुम खरीद सकते हो इजीली डिफाइन 7। नाउ अभी मैं मॉनिटर और कीबोर्ड और बाकी चीजों की तरफ तो गया ही नहीं हूँ, क्योंकि मॉनिटर कीबोर्ड की तरफ जाओगे तो आई थिंक वो रेजर का हंट्समैन कीबोर्ड यूज कर रहे हैं, एंड मॉनिटर भी जो है वो Asus का कोई यूज कर रहे हैं खतरनाक सा 2K 165 हर्ट्ज जो कि IPS है। तो सुपरमैन ऐसा मॉनिटर चूज कर रहे हैं जो कि 2K पे 165 हर्ट्ज IPS मॉनिटर यूज कर रहे हैं एज फार एज आई एम कंसर्न। एंड अगर तुम नोटिस करोगे तो मॉनिटर के चॉइस में सुपरमैन की चॉइस और मेरी चॉइस काफी मिलती है, क्योंकि सुपरमैन ने 2K 165 हर्ट्ज का यानी हाई रिफ्रेश रेट का मॉनिटर चूज किया है, और ये एक ऐसा स्वीट स्पॉट है जहां पे आपको दोनों चीजें मिलती है। लाइक फॉर एग्जांपल अगर आप खेलना चाहते हो ऐसे गेम्स लाइक रेड डेड रिडेम्पशन, लाइक GTA, लाइक विचर, इस टाइप की गेम्स खेलना चाहते हो, और फ्यूचर में आने वाली साइबरपंक या फिर होराइजन जीरो डॉन जहां पे विजुअल्स मैटर करते हैं, तो वहां पे आपको 2K यानी हाई रेजोल्यूशन मिल रहा है। 2K जो है वो 1080p से ऊपर का रेजोल्यूशन है, आपको अच्छे खासे ग्राफिक्स दिखेंगे, सुंदरता के साथ दिखेंगे, IPS मॉनिटर है, बेहतरीन कलर्स दिखेंगे। लेकिन वहीं पे आप कल के दिन रॉकेट लीग, कल के दिन आप वैलोरेंट, कल के दिन CSGO जैसे FPS गेम्स खेलना चाहते हो जहां पे रिफ्रेश रेट मैटर करता है, तो वहां पे आपको सुपरमैन का 165 हर्ट्ज का जो रिफ्रेश रेट है वो आपको एडवांटेज देगा। और मैं खुद एक 2K 144 हर्ट्ज का मॉनिटर यूज करता हूं फ्रॉम LG। सो यहाँ पे मैं कह सकता हूँ कि सुपरमैन और मेरी जो है थिंकिंग काफी मिलती है। तो इनसेन मॉनिटर है Asus की तरफ से। अगेन मेरे को इसकी प्राइस नहीं पता, और मैं यहाँ पे सिर्फ PC बिल्ड की प्राइस बता रहा हूँ। तो अगर तुम सारी चीजों को कैलकुलेट करोगे, सिर्फ PC को, मॉनिटर कीबोर्ड वगैरह नहीं कैलकुलेट करोगे, तो तुम्हारा ये अकेला PC ही तुमको 3.5 लाख का पड़ेगा। नाइस, ऑसम, कूल। तो अगर तुमको सुपरमैन जैसा सिर्फ PC चाहिए तो तुमको 3.5 लाख रुपए खर्च करने पड़ेंगे। नाउ जोक्स अपार्ट, तुम्हारे अगर सुपरमैन के तुम बिल्ड में एक और चीज नोटिस करोगे तो उन्होंने कुछ फंकी शंकी RGB कैबिनेट, फंकी शंकी कोई और चीजें जो है वो इंक्लूड नहीं करी है। सुपरमैन ने जो है वो काफी एक एलिगेंट
बिल्ड करा है, मतलब कि जो क्लासिक है उनका कोई कैबिनेट फंकी शंकी सा नहीं है कि जिसमें आगे पे 8 GB या फिर आगे पे टेम्पर्ड ग्लास है, एलिगेंट सा दिखने वाला कैबिनेट है। हाँ, ग्राफिक कार्ड में तुम्हें 8 GB मिलेगी, रैम में 8 GB मिलेगी और अच्छा सा AIO है, अच्छी परफॉर्मेंस है, अच्छा CPU है, अच्छा मदरबोर्ड है। उन्होंने कुछ अलग सा फंकी शंकी है, एक तरफ को जो है वो सारा बजट नहीं झुकाया है। अगेन अमीर आदमी है तो भाई कहीं सब जगह सब चीज़ जो है वो हाई एंड ले सकता है, वो तो चीज़ है ही है, लेकिन उन्होंने कोई स्टुपिडिटी नहीं करी है बिल्ड के अंदर। सारे बिल्ड्स के जो पार्ट्स हैं वो वेल थॉट आउट हैं, बिल्ड अच्छे से किया हुआ है। अगर तुम पूरे बिल्ड को ओवरऑल देखोगे तो RGB तो तुम्हें मिल ही रही है, साथ में थोड़ी बहुत तुम्हें एलिगेंस और वो क्लास भी दिख रही है साथ साथ, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एकदम पूरा तुमने RGB प्यूक दिखा दिया या फिर कहते हैं ना एकदम गंदा सा LGBT वाला सीन, RGB खतरनाक सा गंदा सा, ठीक है लोग ऑफेंड हो गए होंगे, बट स्टिल मैं तुम्हें बस एक्सप्लेन करना चाह रहा था मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो वो तुम्हें RGB प्यूक नहीं दिखा रहे हैं पीसी में, वो तुम्हें पूरा पीसी के साथ थोड़ी बहुत RGB जो कि पीसी को अच्छा लुक देती है। हालांकि उन्होंने RGB को अभी तक सिंक नहीं करा हुआ है, उन्होंने जो है वो रैंडम रेनबो में सेट किया हुआ है। बट सुपरमैन का अगर तुमको पीसी चाहिए तो 3.5 लाख डिस्क्रिप्शन में सारे पार्ट्स दिए होंगे। तुमको सुपरमैन की पीसी के बारे में क्या ख्याल है और तुमको जो है वो विचर सीरीज कैसी लगी? क्या तुम विचर सीरीज तुमने अभी तक देखी भी या नहीं देखी? अगर नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मैं विचर का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक क्यों दूँ? नेटफ्लिक्स पे जाओ, विचर देखो। गलती से फ्लो में निकल गया कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है, नहीं है लिंक, जाके देखो। उम्मीद है तुमको वीडियो पसंद आएगा, तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। देने बाय, टेक केयर गाइस।